ब्रेड। ज्यादा गर्मी लग रहा है, इतना ज्यादा, हद से ज्यादा भाई इधर गर्मी है काफी ज्यादा। जो गाड़ी केबिन है ना वो भी काफी। बाल उल दाढ़ी उड़ी कब कटाएगा तुम? गांव पे नहीं, तुम गाड़ी पे का दोस्तों। अभी तो इसका गाड़ी लोड होने दीजिए, इसका बाल दाढ़ी। दाल फ्राई जो है कितना मस्त आ चुका है। इसी में रहना होगा, क्या करें, कोई उपाय नहीं है। हम लोग गरीब आदमी का ही है हवेली ना। देखिए जिधर मन तिधर खाली गाड़ियाँ दिख रहा है काफी ज्यादा। जो है अपना खाना पीना भी बहुत जल्द बनने वाला है, ठीक है। चलिए अबे भाई नया न्यू कंटेंट आप लोग को दिखने के लिए मिलेगा बहुत। गुड मॉर्निंग दोस्तों, अभी सुबह करीब 8 बज चुके हैं। न्यू ट्रकिंग ब्लॉग में आप लोग का स्वागत है। आप लोग आशा करते हैं स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे, अपनी जिंदगी आप लोग खुश होंगे। तो चलिए भाई, अपना ब्लॉग को दारू बेड़ा से शुरू किया गया है। आप लोग पिछला ब्लॉग में थे, हम जब पिछले ब्लॉग में आप लोग देखे थे, जो हम दारू बेड़ा आ चुके थे। और आज भी जो है हम दारू बेड़ा में हैं। अभी जो है पार्टी को भी फ़ोन किए थे, ट्रांसपोर्ट वाला को भी फ़ोन किए थे। तो ट्रांसपोर्ट वाला पार्टी वाला जो है आज आपका गाड़ी लोड हो जाएगा। तो देखिए आज लोड हो पा रहा है कि नहीं हो पा रहा, कोई पता नहीं है, ठीक है। तो चलिए अपना ब्लॉग को भी शुरू कर दिए भाई। पीछे होटल है, ठीक है। और अभी गाड़ी का पास से आज ब्लॉग नहीं चालू किए हैं। और आज जो है किसी मतलब छाया जगह में ब्लॉग चालू करें, क्योंकि इतना ज़्यादा धूपा है। दिखा उधर, इतना ज़्यादा धूपा है, मतलब काफ़ी ज़्यादा परेशानी। जितना बोल रहे हैं ना उतना से ज़्यादा पानी प्यास लग जा रहा है, ठीक है। तो चलिए आज से ब्लॉग जो है भाई शुद्ध शाकाहारी सबका आएगा। मेरा भी आएगा, दिलीप भैया का भी आएगा, सबका आएगा। क्योंकि आज से किसी का कट्टरपंथी ब्लॉग नहीं आने वाला है, क्योंकि हम पिछला ब्लॉग ही में बता दिए। तो चलिए भाई हाथ जोड़ते हैं, आज के बाद कोई काम नहीं होगा, ठीक है। तो चलिए अभी चलते हैं, फटाफट चाय पी लेते हैं और अपना जो है कॉमेडियन ब्लॉग बनेगा नस टानने वाला, ठीक है, एकदम ज़बरदस्त। 2-4 दिन बाद, अभी नहीं बनेगा, ठीक है, क्योंकि अभी मेरा पास है नहीं सामान आने के बाद ना दिखाएंगे पावरफुल है। अपना कैमरामैन ब्लॉग तो शुरू कर दिए हैं सुबह सुबह। और अपना गाड़ी देखिए इधर लगा हुआ है, ठीक है। तो चलिए इधर देखिए गाड़ी में स्टिकर वगैरह भी हो रहा है, तो काफ़ी ज़्यादा महंगा बता रहा है स्टिकर ना। हाँ तो चलिए अभी ये सूरज बाबू है और बगल में देखिए श्री श्याम होटल ना। हाँ तो चलिए अभी बगल में है, जो चाय पियेंगे। और काफ़ी ज़्यादा धूपा लग रहा है, मतलब सुबह 7 बजे 8 बजे से धूपा आ जा रहा है इधर, ठीक है। काफ़ी ज़्यादा कड़क धूपा है। और अपना बगल में गाड़ी है। क्या खाएगा, चाय पिएगा ना स्टीम पिएगा? रसियन का दूध देगा चाय। इधर देखिए चाय आ चुका है भाई। और इधर देखिए गरम गरम ब्रेड और इधर सॉस। तो चलिए चाय और ब्रेड के साथ मज़ा लिया जाए, ठीक है। और इधर देखिए, तो चलिए ठीक है दोस्तों, अभी चाय और ब्रेड खाते हैं दोस्तों। अभी दोपहर के करीब 12 बजने में करीब 10 मिनट बाकी है। इतना ज़्यादा गर्मी लग रहा है, इतना ज़्यादा, हद से ज़्यादा भाई इधर गर्मी है काफ़ी ज़्यादा। और जो गाड़ी केबिन है ना वो भी काफ़ी ज़्यादा गर्मी है। अभी देखिए सूरज भाई किए थे अभी पानी लाने के लिए होटल से, तो पानी इधर ले आए हैं। और इधर देखिए बिस्कुट। तो चलिए अभी पानी और बिस्कुट खाएंगे। करीब 1-1:30 बजे चलेंगे खाना खाने, अभी नहीं जाएंगे, ठीक है, तो आराम से जाएंगे। बहुत ज़्यादा धूपा है भाई, काफ़ी ज़्यादा। तो चलिए अभी तक तो गाड़ी का कोई लोडिंग पॉइंट का बात, लोडिंग का कोई बातें नहीं हुआ है। मतलब यहाँ तो आ गए हैं, इससे बढ़िया हम फरीदाबाद में थे। फरीदाबाद से हमको मतलब ज़बरदस्ती यहाँ भेजा गया। कहते हैं यहाँ का जो पार्टी है ना बहुत हरामी पार्टी है, क्या बोलेंगे, मतलब बुला लिया और गाड़ियाँ नहीं लोड कर रहा। तो चलिए देखते हैं कब तक लोड करता है, क्या करता है। तो चलिए पहले पानी पीते हैं। करीब 1 बज चुका है और अभी फ़िलहाल जो है भाई टाइम हो चुका है काफ़ी ज़्यादा। और अपना सूरज बाबू क्या चीज़ हाथ में पकड़ा है? माइक। तो चलिए अभी अपना माइक का बॉक्स लिए हुए हैं। तो चलिए हम भी चलते हैं भाई, उतरते हैं और चलते हैं भाई भोजन पानी करने के लिए, ठीक है। और काफ़ी ज़्यादा धूपा लग रहा था, देखिए आगे गमछा लगा दिए हैं, ठीक है। तो चलिए और आज एक खुशखबरी वाली बात है, आप लोगों को बहुत जल्द बताएंगे, ठीक है। वो भी सूरज के लिए, ठीक है, वो मेरे लिए नहीं है। तो भैया इसके मैडम के बारे में बताएंगे कुछ, ठीक है। हैं आज इसका मैडम के बारे में खुशखबरी आप लोग को बहुत जल्द देने वाले हैं। तो चलिए आप लोग ब्लॉग में बने रहिए। पहले हम खाना वाना खा के आते हैं, उसके बाद आप लोग को बताएंगे मतलब क्या क्या स्टोरी हुआ है हम लोग का साथ में 8 दिन 10 दिन रह के, वो सब सारा कुछ बताएंगे।
सूरज बाबू गाड़ी तो लॉक कर दिया है, ठीक है, और अपना गाड़ी इधर है। और देखिए इधर सूरज बाबू चल रहे हैं आगे आगे। ए हीरो इधर आओ, इधर आओ। काफ़ी ज़्यादा धूपा लग रहा है ना। अच्छा, बाल उल दाढ़ी उड़ी कब कटाएगा तुम? गांव पे नहीं, तुम गाड़ी पे काहे नहीं कटा रहा है? गाड़ी में सैलून लेके चलेंगे तब ना साथ में। नहीं तो तुमको फरीदाबाद में सैलून नहीं मिला था बाल दाढ़ी कटाने के लिए? अपने गांव पे कराए सब फेशियल करते हैं, फेशियल। तो चलिए ठीक है दोस्तों, अभी तो इसका गाड़ी लोड होने दीजिए, इसका बाल दाढ़ी सबसे पहले हम कटवाएंगे। तो चलिए आप लोग ब्लॉग में बने रहिए। अब चलते हैं भाई होटल, देखिए श्री श्याम होटल। तो भाई और अपना इधर देखिए सलाद लग चुका है। इधर देखिए सूरज भाई खीरा खा रहे हैं ना, मस्त ठंडा रहेगा। तो चलिए हम भी सलाद खाते हैं भाई, और ऑर्डर तो दे दिए हैं। और आज खाने वाले हम लोग दाल फ्राई ना। तो चलिए अभी दाल फ्राई भाई ऑर्डर दे दिए हैं। तो चलिए अब अनिलाल तो भाई इधर देखिए एकदम दाल फ्राई जो है कितना मस्त आ चुका है, ठीक है। और इसमें जो है काफ़ी बड़ा बड़ा मिर्च है, देख सकते हैं, ठीक है। अभी इसमें दही लेना होगा तब जाके गर्मी जो है कंट्रोल होगा, क्योंकि इतना ज़्यादा गर्मी गिर रहा है, हालत ख़राब हो जा रहा था। चलिए अभी इसी को किसी तरह खाना होगा भाई। और गाड़ी तो आज भी नहीं लग रहा जो लोड हो पाएगा कि नहीं। तो चलिए इंतज़ार करते हैं, देखते हैं गाड़ी लोड होगा कि नहीं, कोई भरोसा नहीं है। तो फिलहाल तो भाई पूरा एकदम आ चुका है। इधर देखिए रोटी भी आ चुका है, इधर दाल भी आ चुका है, और इधर देखिए दही। क्योंकि इतना ज़्यादा गर्मी आ रहा, मतलब इतना ज़्यादा गर्मी गिर रहा है, काफ़ी ज़्यादा गर्मी लग रहा था। इस कारण में जो है ठंडा ठंडा दही का साथ दाल फ्राई और रोटी। तो चलिए पहले दाल फ्राई और रोटी का साथ खाते हैं भाई, देखते हैं कैसा लग रहा है। तो चलिए खा के देखते हैं। और इधर अपना दही है। तो चलिए हम इधर तो खा ही रहे हैं, इधर अपना सूरज बाबू बैठ चुका है। खा के बता दाल फ्राई कैसा लग रहा है, खा के बताओ कैसा लग रहा है। एक नंबर, एक नंबर। दही खाओ, दही भी खाओ। तो चलिए ठीक है दोस्तों, अभी हम लोग खाते हैं दोनों साथ में मिल गए। खाना वाना तो खा लिए हैं, अब चलते हैं भाई गाड़ी में, ठीक है। काफ़ी ज़्यादा धूपा चल रहा है, गर्मी हवा, मतलब गर्मी काफ़ी ज़्यादा गर्म हवा फेंक रहा है। तो चलिए अब गाड़िए के अंदर में पकना है, सीजना है, सारा कुछ गाड़िए के अंदर, क्योंकि हम लोग का तो घर गाड़िए है, आप लोग भी जान ही रहे हैं। तो चलिए बैठते हैं भाई। सूरज तो घुस गया, देखते हैं कितना ज़्यादा गर्मी लग रहा है। बाप काफ़ी ज़्यादा गर्म है ना सूरज, है बहुत ज्यादा। बाप रे बाप, बहुत ज़्यादा गर्म है भाई। इसी में रहना होगा, क्या करें, कोई उपाय नहीं है हम लोग का, गरीब आदमी का ही है हवेली ना। शाम के करीब 6:30 बज चुके हैं, और अभी फ़िलहाल जो है भाई मौसम जो है ठंडा हो चुका है। अब फिलहाल जो है अपना गाड़ी भी जो है साफ़ सुथरा सूरज भाई जो है कर दिया। देखिए सूरज भाई जो है डिवाइडर में बैठे हुए हैं, और शाम का नज़ारा आप लोग देख सकते हैं कितना मस्त नज़ारा है। तो चलिए शाम को जो है चाय का चुस्का लिया जाए, ठीक है। गाड़ी जो है लॉक कर दिए हैं, और वहाँ बैठे हुए हैं, कौन सा दीवाना में बैठे हुए हैं, पूछते हैं क्या हो गया बाबू जो तुम बैठे हुए हैं यहाँ पे, क्या बात हो गया? चाय पीने का सोच रहे हैं। अना कुछ और है, बताओ। तो भाई साहब एक कहानी है, इसका सच बहुत बड़ा कहानी है। हम सोच रहे हैं जो बताएं ना बताएं यार। इस देखिए इस रोड में बीजी कितना सारा गाड़ी चलता है, देख सकते हैं, पागल का जैसा गाड़ी चलता है ना, बहुत ज़्यादा। चलो चाय पीने, देखिए अब चलते हैं भैया चाय पीने के लिए। स्वाद और आज भी जो है अपना गाड़ी लोड नहीं होगा ना, आप लोग को पार्टी का भी कहानी बताएंगे। तो चलिए चाय आ चुका है, इधर सूरज भाई का चाय, पियो चाय, पियो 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 पियो। तो चलिए दोस्तों अभी चाय पीते हैं हम भी। तो चलिए पीते हैं चाय, तो पी लिए हैं। और अपना देखिए गाड़ी रात का नज़ारा में, रात का नज़ारा में कैसा लग रहा है? इधर एकदम तरई उग गई है। तरई उग गई है। तो तरई का मतलब समझाओ हमको ये चीज़। मतलब कि इधर उधर ताको पूरी गाड़ी है, गाड़ी लाइट से लाइट, लाइटे से लाइट। देखिए जिधर मन तिधरे खाली गाड़ियाँ दिख रहा है, काफ़ी ज़्यादा। नजर हटी दुर्घटना घटी, नजर हटी तो दुर्घटना घटी, यहाँ ये सिस्टम है। हम टॉफी खाने वाला दिख रहे हैं हाथ ना खा, खाओ खाओ खाओ, टॉफी खाओ,
अब जो है अपना खाना पीना भी बहुत जल्द बनने वाला है, ठीक है। चलिए अब भाई नया न्यू कंटेंट आप लोग को दिखने के लिए मिलेगा बहुत जल्द, आप लोग टेंशन मत लीजिए, ठीक है, क्योंकि इस बार बहुत घातक कंटेंट आने वाला है ना सूरज, एकदम हैवी कंटेंट आएगा ना। तो चलिए और एक चीज़ आप लोग को बात बता रहे हैं, मतलब मेरा पास एक बंदा आ रहा है, ठीक है, तो बहुत जल्द आप लोग को रिवील करने वाले हैं उस बंदा का भी, ठीक है। तो चलिए वो आज जो है वो घर से निकलेगा रात को करीब 10-11 बजे ट्रेन से, फिर आएगा फरीदाबाद। तो आप लोग को 2-4 दिन बाद जो है उसको दिखने के लिए मिल जाएगा मेरा कंपनी में ना सूरज। काफिला जमेगा, काफिला जमेगा ना। अपने ग्रुप के आदमी लोग आ रहे हैं, बस सबर है। तो चलिए आप लोग और नहीं कुछ बोलेंगे भाई, तो चलिए हम लोग अभी गाड़ी में बैठते हैं, ठीक है। तो जाओ अभी लाइट उइट जला दो शाम को, ठीक है, जाओ जला दो। ठीक है दोस्तों, अभी रात के करीब 11:30 बज चुका है। अब फिलहाल जो है भाई अभी तक हम लोग दोनों जगे हुए हैं और अभी तक फिलहाल जो है हम लोग खाना भी नहीं खाए हैं, ठीक है। और उस पार में देखिए जाम भी लग चुका है। और चलिए अभी होटल भी खुला हुआ है, तो चलिए अभी चलते हैं भाई होटल में ना भोजन पानी करने के लिए। अभी देखिए सूरज जो है सो गया था, नींद लग रहा था क्या? हाँ, तो चलिए सूरज को नींद लग रहा था, चलिए उठा दिए। तो चलिए बाबू को लेके चलते हैं खाना खाने के लिए, गाड़ी उड़ी लोग कर लो बढ़िया से, और चलो फटाफट खा के फिर अपना जो है सोया जाएगा। और आज भी जो है अपना गाड़ी लोड नहीं हुआ भाई, ठीक है। तो चलिए खाओ के आप लोग को बताएंगे क्या हुआ क्या नहीं हुआ।